कराची में यौमिया 8 से 10 बुजुर्ग शहरी फ्लू के बाइस मौत का शिकार हो रहे हैं। वाइस चांसलर जिन्ना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर अमजद सिराज ने बताया कि मरने वालों में क़ुव्वत मुदाफ़अत की कमी इंतकाल का सबब बन रही है। कराची में इन दिनों नज़ला, ज़ुकाम, खांसी समेत दमा और दीगर बीमारियों ने जोर पकड़ लिया है। वाइस चांसलर जिन्ना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर अमजद सिराज मेमन के मुताबिक मौजूदा मौसम से सबसे ज़्यादा बुजुर्ग शहरी निशाना बन रहे हैं।